ये कफ क्लिनिक क्या होता है? कफ मतलब कि खांसी। अगर आपको किसी भी तरह की खांसी है जो दवाओं से ठीक नहीं हो रही और जिसका डायग्नोसिस भी नहीं पता, तो आपको दिखाना है कफ क्लिनिक में। मतलब हम कफ की जड़ तक जाएंगे, उसका कारण पता करेंगे कि खांसी का कारण क्या है और फिर उस हिसाब से उसका ट्रीटमेंट करेंगे। इसके लिए आपको 3 टेस्ट की ज़रूरत है। फर्स्ट इज स्पायरोमेट्री। स्पायरोमेट्री में ये सांस का टेस्ट है जिसमें थोड़ा जोर लगता है। अगर आप स्पायरोमेट्री नहीं कर पाते तो आपके लिए ऑप्शन है ऑसिलोमेट्री की, जिसमें नॉर्मल ब्रीदिंग से ये टेस्ट किया जा सकता है और ये पता कर सकते हैं ये अस्थमा है या सीओपीडी। तीसरा टेस्ट है फेनो टेस्ट। फेनो इज नाइट्रिक ऑक्साइड हवा में कितनी आ रही है, तो उससे हम ये पता कर सकते हैं जो खांसी का रीजन और दवाएं कितनी देर तक देनी है। तो आपको अगर खांसी है तो आपको कफ क्लिनिक में दिखाना है। दैट इज डॉक्टर महाजन चेस्ट क्लिनिक। ये कफ क्लिनिक अपनी तरह का एक क्लिनिक है जिसमें सिर्फ कफ के ऊपर ही काम किया जाता है।